अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। क्या हाल है आप लोगों के? सब खैरियत से हैं जी। तो आज का व्लॉग जो है वो थोड़ा सा फन और एंटरटेनिंग होने वाला है, क्योंकि आज हम कुछ डिफरेंट करने वाले हैं इस व्लॉग में। क्योंकि आज वाइफ की बर्थडे है और मैंने जो है इनके लिए कुछ सरप्राइज़ प्लान किया। यूजुअली मैं सरप्राइज़ प्लान करता नहीं हूँ, लेकिन इस बार मैंने थोड़ा सा जो छोटा सा सरप्राइज़ है वो प्लान किया है। तो आप लोग भी जुड़े रहिए, देखिए कि किस तरीके का सरप्राइज़ है। क्योंकि वाइफ तो यही पूछी जा रही है कि क्या सरप्राइज़ है, बता दो, लेकिन अभी नहीं बताना, उनको वहीं चल के बताना है। बस मैं भी घर जा रहा हूँ, वाइफ को पिक करता हूँ और फिर आपसे डायरेक्ट वहीं मिलता है। किस जगह पे हैं, सरप्राइज़ किस बारे में है। जैसे कि आपने यहाँ हेलीकॉप्टर देखे हैं, तो ये जो इनका जो आज मैंने सरप्राइज़ प्लान किया था, ये शिकागो हेलीकॉप्टर टूर है। वाइफ को काफ़ी शौक लगा कि हम जो है वो टूर लेने जा रहे हैं, काफ़ी एक्साइटेड भी हैं। और तो चलें आप लोगों को भी दिखाते हैं कि शिकागो ऊपर से कैसा लगता है। तो व्यूज़ एंजॉय करते हैं, सो लेट्स गो।
जी जनाब, तो देखा आपने कि शिकागो जो है ऊपर से कितना खूबसूरत लगता है और आपने जो है यकीनन वीडियो एंजॉय की होगी। बहुत मज़ा आया हमें हेलीकॉप्टर राइड लेके। और बस इस व्लॉग को जो है वो यहीं पे एंड करते हैं और फिर आपसे मिलते हैं किसी दूसरे व्लॉग में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग। अल्लाह हाफिज़।